Students, today we are going to start the practice set 2.2 from the geometry. So yesterday in the last lecture we have started the parallel lines and we have completed the first exercise, that is exercise 2.1. Now we'll go to the next exercise, that is practice set 2.2. So from practice set 2.2, the first question is given that, okay, in figure y is equal to 108 and x equal to 71, so two angles are given. Angle of y is 108 degree, angle x is 71 degree, and are the lines m and n are parallel or not? And हमें check करना है, मतलब x और y का angle दिया है, we have to check whether line m or n, दिखाई दे रहा है इधर, line m or n are parallel or not. तो check करने के लिए कैसा करना है, देखो इधर, इधर x और y दो angle दिया है, ठीक है? तो ये दोनों line parallel कब हो सकता है? This line will be parallel when the sum of interior angle, ये interior angle है ना जो अंदर बन रहे, the sum of interior angle is 180 degree, okay? If the sum of interior angle x plus y is 180 angle, means 180 degree, then only we can say that the line M is parallel to line N. तो दोनों का addition 180 होना चाहिए, अगर दोनों का addition 180 होगा तो ही हम लोग बोल सकते हैं कि M N के parallel है, otherwise it is non-parallel. तो इधर हमको चेक करना है, x का भी वैल्यू दिया, y का भी वैल्यू दिया, वी हैव टू जस्ट ऐड दिस टू एंगल्स, इफ द सम ऑफ दिस टू एंगल विल इक्वल टू 180 डिग्री देन ओनली द लाइन m इज पैरेलल टू लाइन n, अदरवाइज इट इज नॉन पैरेलल. तो स्टार्ट विद द सॉल्यूशन. सो फर्स्ट विल राइट x इक्वल टू 71 डिग्री एंड y इज इक्वल टू 108 डिग्री. ओके, दिस टू एंगल्स आर गिवन, x इक्वल टू 71 डिग्री and y equal to 108 degree. Now what should I do? Now we have to do the addition. Now what we have to do? We have to do the addition. We have to add x plus y. So x is 71 plus 108. Dono ko add kar lo to kitna aayega? 108 plus 71, to 179. Kitna aa raha? 179 degree, which is not equal to 180 degree. 180 degree ke equal aa raha kya? Nahi aa raha. Which is not equal to 180 degree. If this, the sum of these two angles is not equal to 180 degree, then we can say that the angles are not parallel, the lines are not parallel. Therefore, telenga here x plus y is not equal to 180 degree. Therefore, the lines M and line M is not parallel with, line M is not parallel with line N. तो line M line N के parallel नहीं है, this is the answer. तो इतना सा statement है, दो मार्क्स का question example है, समझा? X value is given 71 degree, y is given 108. We have to just add these two angles. If the sum of these two angles is 180 degree, okay, then only we can say that the lines are parallel. If their sum is not equal to 180 degree, then we can write line M is not parallel with line N. This complete the question number 1. Now we'll come to the question number 2. Now here, this is the question number 2. The diagram is given here and the question is written here. If angle is congruent to angle B, then prove that line N is parallel to line M. Abhi reverse diya hai. Abhi humko kya bolna hai? एंगल ए बी के इक्वल है और हमको एल को एम के पैरेलल बताना है, मतलब ये दो लाइन पैरेलल होना चाहिए. लाइन पैरेलल कब होंगे? जब अल्टरनेट एंगल्स इक्वल रहेंगे. अल्टरनेट एंगल कैसे होते हैं? अल्टरनेट एंगल मीन जेड टाइप एंगल, ऐसे जेड ऐसे बनेंगे या तो ऐसे बनेंगे, दो टाइप के जेड बन सकते हैं, ऐसा या ऐसा, बताया ना मैंने लास्ट लेक्चर में, ठीक है? जेड टाइप एंगल मतलब ऐसे हो सकते एंगल, ये दो इक्वल होने चाहिए, या फिर ऐसे हो सकते, कोई भी दो जेड में एंगल में अगर दो एंगल इक्वल रहेंगे, चाहे ये एंगल इसके इक्वल रहेगा, ये एंगल इसके इक्वल रहेगा, तो ही हम लोग बोल सकते हैं कि वो लाइन, ये दोनों लाइन क्या रहेंगी? पैरेलल रहेंगी. तो ये लाइन के पैरेलल होगा जब ये अल्टरनेट एंगल इक्वल रहेंगे. तो अभी हमें इधर चेक करना है अल्टरनेट एंगल कैसा इक्वल आएगी, ठीक है? तो अभी तुम यहाँ देख सकते एंगल ए पी आर ए डिग्री दिया है, ओके, ए पी आर कितना दिया है? ए डिग्री. और एंगल बी पी क्यू नहीं दिया है, तो बी पी क्यू भी ए रहेगा क्योंकि ये ए है, तो ये भी ए होगा क्योंकि वर्टिकल अपोजिट एंगल है, मैंने बताया क्रॉस टाइप में, क्रॉस टाइप में एंगल क्या रहते हैं? इक्वल होते हैं, ठीक है? तो ये ए है, सो दिस में भी ए डिग्री, ये भी ए होगा, बराबर. इसका पॉइंट पी है, तो पॉइंट पी इधर लिख लेता मैं साइड में ज़रा,
ठीक है। और इसके बाद ये बी है तो ये भी बी हो सकता है, क्योंकि इधर देखो डी क्यू एस और पी क्यू सी ये दोनों भी क्या है, वर्टिकल अपोजिट एंगल है, ठीक है। तो ये क्या आएगा, एंगल बी आएगा इधर, यस और नो। तो इधर हम लोग पहले लिखेंगे एंगल, एंगल ए पी आर इज गिवन ए डिग्री, एंगल ए पी आर इज गिवन ए डिग्री, यस और नो, एंगल ए पी आर इज गिवन ए डिग्री। नाउ हियर एंगल ए पी आर इज गिवन ए डिग्री, ओके। तो ए पी आर के वर्टिकल अपोजिट में क्या बन रहा है, बी पी क्यू, यस और नो। तो इधर लिखेंगे हम लोग एंगल ए पी आर इज इक्वल टू एंगल बी पी क्यू, दोनों भी इक्वल है, क्यों इक्वल है, बिकॉज दे आर वर्टिकली अपोजिट एंगल, यस और नो, बिकॉज दे आर वर्टिकल अपोजिट एंगल, यस और नो। देयरफॉर बी पी क्यू भी कितना होगा, देयरफॉर एंगल बी पी क्यू ऑल्सो ए डिग्री, यस और नो। सिमिलरली हमारे पास डी क्यू एस गिवन है, एंगल डी इधर इसको रीजन लिखने का गिवन, एंगल डी क्यू एस इज इक्वल टू बी डिग्री, ये भी लिखेंगे गिवन, ओके। देयरफॉर एंगल डी क्यू एस किसके इक्वल रहेगा, पी क्यू सी के, क्योंकि ऑल्टरनेट वर्टिकल अपोजिट एंगल है अपोजिट में, तो एंगल डी क्यू एस इज कॉन्ग्रे इज इक्वल टू एंगल पी क्यू सी, इधर रीजन देंगे वर्टिकली अपोजिट एंगल, देयरफॉर एंगल पी क्यू सी भी कितना हो गया, बी डिग्री, यस और नो। तो दोनों एंगल मिल गए, एंगल बी पी क्यू ए डिग्री मिल गया, एंगल पी क्यू सी बी डिग्री मिल गया। अब दोनों एंगल को अगर हम लोग देखेंगे तो ये जेड टाइप एंगल फॉर्म कर रहे हैं, देखो इधर ए बी पी क्यू और सी क्यू पी, ठीक है, पी क्यू सी, पी क्यू सी, देखो बी पी क्यू एंड पी क्यू सी, पी पी क्यू, तो अगर ऐसे लिखे बी पी क्यू बराबर फिर पी क्यू सी, तो क्या बना रही है, एग्जैक्ट एंगल फॉर्म कर रहे कि नहीं कर रहे, देखो इधर बी पी क्यू बराबर एंड पी क्यू सी, सो इट फॉर्मिंग जेड टाइप ऑफ एंगल, जो को मैं हाईलाइट कर रहा हूँ एकदम अच्छे से हाईलाइट कर रहा हूँ, जो तुमको ईजिली अंडरस्टैंड कर सके, क्या जेड टाइप एंगल बन रहे हैं, यस और नो। जब ये जेड टाइप एंगल बन रहे हैं मतलब ये एंगल ए एंगल बी के इक्वल था, तो दोनों एंगल अल्टरनेट एंगल फॉर्म कर रहे हैं जेड फॉर्म में, तो ये जब दोनों एंगल जेड फॉर्म कर रहे हैं तो ये लाइन क्यों होंगी, पैरेलल, ठीक है। तो इधर लिखेंगे देयरफॉर एंगल बी पी क्यू इज इक्वल टू एंगल पी क्यू सी, बराबर दोनों एंगल इक्वल हो जाएंगे, क्यों दोनों एंगल इक्वल हो रहे, एंगल ए पी क्यू क्यू बी क्यू सी, क्योंकि ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया कि ए बी के इक्वल है, तो ये एक ए है और दूसरा बी है, सो बोथ एंगल्स आर इक्वल। तो इधर लिखेंगे देयरफॉर बाय कन्वर्स ऑफ, बाय कन्वर्स ऑफ ऑल्टरनेट एंगल, बाय कन्वर्स ऑफ ऑल्टरनेट एंगल, देयरफॉर लाइन एल इज पैरेलल, ये पैरेलल का साइन है, पहले स्टेटमेंट लेंगे लाइन एल इज पैरेलल टू लाइन एम, दैट इज लाइन एल इज पैरेलल टू लाइन एम, ओके। तो दिस इज द साइन ऑफ पैरेलल, ठीक है, ये जो डबल लाइन में दिया ना ऐसा, ऐसे जो लाइन देती है दैट इज द साइन ऑफ पैरेलल, ठीक है। तो पैरेलल लाइन होने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन क्या है, तो एंगल शुड बी फॉर्म ऑफ जेड टाइप, जेड टाइप के एंगल बनेंगे तो ही वो क्या होंगे, ऑल्टरनेट एंगल होंगे और पैरेलल होंगे। तो इधर तुम देख सकते थे जेड टाइप एंगल फॉर्म हो रहे थे ऐसा, ठीक है, एंगल बी पी क्यू, यस और नो, एंगल बी पी क्यू और एंगल पी क्यू सी, दिस टू एंगल्स लाइक दिस, ओके, जेड फॉर्म लाइक दिस, तो दिस फॉर्मिंग अ जेड टाइप ऑफ एंगल, इफ एनी जेड टाइप ऑफ एंगल्स आर इक्वल देन वी कैन से दैट द लाइन्स आर पैरेलल। सो विद दिस वी हैव कंप्लीटेड टू एग्जाम्पल्स फ्रॉम प्रैक्टिस सेट 2.2, इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल फिनिश दिस टॉपिक, ओके, थैंक यू सो मच।